Assalamu alaikum, class 7. How are you, class? Fine, alhamdulillah. Okay. Have you done your previous work? Yes, so what we have learnt yesterday, who will tell me? Abdul Hadi. Good. We have learnt about how to find in the value of an amount, no? So unit number is 8 and the unit name is percentage. Yesterday was finding the calculating the percentage of a quantity ya phir aap you can say finding the value of a percentage. Isme aapne kya kiya tha? For example, you have 20% of 100 rupees. Theek hai, to aapne 20% find out karna hai 100 rupees ka. How to find? जी, यू विल सिंपली फॉलो द थ्री स्टेप्स. फर्स्ट स्टेप इज टू रिप्लेस ऑफ विद मल्टीप्लाई साइन. सेकेंड स्टेप इज टू रिमूव द परसेंटेज एंड डिवाइड द सम बाय 100. 20 मल्टीप्लाई 100 ओवर 100. Next step is to simplify by cutting, by doing addition and multiplying, dividing or whatever the need. According to the need of sum, you will simplify it. Here we have 20 multiplied by 100 over 100. 100 ke saath cutting, we are left with 20 multiplied by 1, which is 20. So 20% of 100 rupees is 20 rupees. This is how you can calculate the percentage of some quantity. Okay? अच्छा, इसका यूज हमने कहीं नहीं पढ़ा, आप बता सकते हैं मुझे इसका कोई यूज? जी, थिंक अबाउट इट एंड टेल मी द यूज कि हम कैसे डेली लाइफ में कहाँ इसको यूज करते हैं. सम कॉमन एग्जाम्पल्स. जी, जब हम कहीं जाते हैं, आपको शॉपिंग वगैरह पे जाते हैं, सम टाइम्स सेल लगी होती है. सेल में क्या होता है कि सम डिस्काउंटेड प्राइस होती है, कुछ परसेंटेज गिवन होती है. फॉर एग्जांपल, हम एक टॉय परचेज कर रहे हैं विच कॉस्ट 300 रुपीज, ठीक है, और उसके ऊपर उन्होंने लिख दिया है 10% ऑफ. इसका मतलब ये है कि इसका ऊपर 10% जो है वो आपको डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है. तो आप वो कैसे कैलकुलेट करेंगे? यू विल मेक द सम 10% ऑफ रुपीज 300. अब आपने इसको सॉल्व कर लिया तो आपको पता चल जाएगा कि इसके ऊपर कितना आपको डिस्काउंट मिलेगा. ये कटिंग 10 मल्टीप्लाई 3 इज 30. इसका मतलब ये है कि 300 का जो टॉय है उस पर 10% जब आपको डिस्काउंट मिलेगा तो वो 10% कितना होगा? 30. तो जो टॉय है वो 300 की बजाय आपको कितने का मिलेगा? 300 माइनस 30 विच इज इक्वल टू 270. सो डिस्काउंटेड प्राइस इज 270 और कितना ऑफ हुआ है वो हमारे पास है 30 रुपीज. तो इस तरह से जब आप अपने पेरेंट्स के साथ जाते हैं या कहीं आपको इस तरह के टैग्स वगैरह नज़र आ जाते हैं तो यू कैन इजीली कैलकुलेट कि हाउ डिस्काउंटेड प्राइस इज, हाउ मच परसेंट, हाउ मच ऑफ ऑन इट, ऑन दिस आइटम, इस तरह से. ओके, सो दिस वाज अबाउट आवर प्रीवियस लेसन. टुडे अ टॉपिक इज हाउ टू फाइंड वन क्वांटिटी एज अ परसेंटेज ऑफ
other. How to express one quantity as a percentage of another. Expressing one quantity is the percentage of an other. जी, एक आपके पास क्वांटिटी है, उसको दूसरी क्वांटिटी में कैसे रिप्रेजेंट करना है? वी कैन यूज परसेंटेज to check how large, how small a quantity is with respect to another quantity. For example, दो quantities हैं तो हम उनको compare करके बता सकते हैं कि how much larger, smaller that quantity is. To express one quantity as a percentage of an other quantity, हम करते क्या हैं कि for example, this one quantity is A. The other quantity is B. तो आपने क्या करना है? First quantity को as a percentage of other जब करना है, तो you will write like this: A by B multiplied by 100. ठीक है? A आपकी first quantity होगी, B आपकी second, और multiply आपने उसको कर देना है with 100%. तो आपके पास जो answer आएगा वो होगा 100%. For example. See this example. There are 90 teachers in a school. Total teachers are 90. There are 90 teachers in a school, of which 40 are male. Male teachers कितने हैं? 40. तो female कितनी होंगी? अगर 40 आपके पास males हैं, total 90 हैं, तो obviously 90 minus 40 is female. So female teachers are 50. Total teachers are, there are 90 teachers in a school, of which 40 are male and 50 are female. Calculate the percentage of male teachers and female teachers. So percentage aapne find out karni hai. यहाँ मैं लिख देती हूँ परसेंटेज ऑफ मेल टीचर्स एंड सेकंड वन इज फीमेल टीचर्स. ठीक है, तो आपने किस तरह से परसेंटेज कैलकुलेट करनी है? यस, लुक एट द बोर्ड. टू कैलकुलेट द परसेंटेज ऑफ मेल टीचर्स, what will you do? How many male teachers are there? 40. And how many total teachers are there? 90. And multiply it with 100. जितने आपके पास हैं, वो आपका होगा numerator. Total जो भी आपका होगा, यहाँ teachers हैं. जब भी आप कोई काम कर रहे होंगे, उस चीज का जो total होगा, वो आपका denominator होगा. और उसको आपने मल्टीप्लाई कर देना है बाय 100%. ओके, क्या करना है? मेल टीचर्स की बात करें तो हाउ मेनी मेल टीचर्स आर देयर? 40. एंड हाउ मेनी टोटल टीचर्स आर देयर? 90. तो 40 को 90 से डिवाइड करके मल्टीप्लाई इट विद 100%. अब इसके बाद आपकी कैलकुलेशन है, ये जीरो जीरो के साथ कटिंग हो गया 400% over 9. अब आप इसको simplify कर लें या cutting कर लें, जो कुछ आपने करना है, it's your own choice. I am dividing 400. So 9 4 times 36. 40 minus 36 is 4. 0 आपने नीचे उतार लिया, then again 90.
आर मेल टीचर्स. परसेंटेज ऑफ मेल टीचर्स आर 44.4%. ओके, देन टोटल परसेंटेज कितनी होती है आपके पास? 100%. ओके, अब दो मेथड्स हैं आपको फीमेल टीचर्स की परसेंटेज फाइंड आउट करने का. दोनों मेथड्स में आपको बता देती हूं. मेथड वन तो यही है जैसे आपने मेल का निकाला ऐसे ही फीमेल का निकालें. टोटल फीमेल टीचर्स आर 50 ओवर टोटल टीचर्स आर 90 मल्टीप्लाई देम विद 100%. एक तो आपके पास इस तरह से आंसर आ जाएगा. ओके, सेकेंड मेथड इज, पहले हम इसी को सॉल्व करके आंसर निकालें, फिर सेकेंड मेथड से निकालेंगे एंड देन विल कंपेयर. ओके, ये 0-0 के साथ कटिंग हो गया, अभी है 500% ओवर 9. चलो अब आप जब इसको डिवाइड करेंगे तो 9 5 times 45, फिर 5 0, 9 5 times 45, फिर 5 9, पॉइंट्स लगा के 0 लगा दिया, 95 times 45. सो यू हैव 55.5%. दिस इज अ परसेंटेज ऑफ फीमेल टीचर्स. ये तो यही मेथड है जो हमने अभी की है, ये इसके. सेकेंड मेथड इज, मेथड टू इज, हमने वी नो दैट द टोटल परसेंटेज इज 100%. ओके, टोटल परसेंटेज हमारे पास है 100%. 100% में से अगर मैं मेल टीचर्स की परसेंटेज को माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा? फीमेल टीचर्स की परसेंटेज. ठीक है, 100% में से अगर मैं मेल टीचर्स की परसेंटेज को माइनस कर दूं तो विल गेट द परसेंटेज ऑफ फीमेल टीचर्स. ओके, सबसे पहले आपके पास गिवन था टोटल टीचर्स आर 90 एंड 40 टीचर्स आर मेल, सो वी कैन इजीली कैलकुलेट द नंबर ऑफ टीचर्स विच आर फीमेल. उसके बाद दे आस्क अस टू फाइंड आउट द परसेंटेज ऑफ मेल एंड फीमेल टीचर्स. मेल टीचर्स के लिए हमने क्या किया? वी नो दैट परसेंटेज फाइंड आउट करने के लिए आपने जो आपके पास क्वांटिटी गिवन है उसको आपने ऊपर न्यूमिनेटर रखना है, डिनोमिनेटर में आपके पास टोटल आएगा, उसको मल्टीप्लाई कर देना है 100% के साथ. इस तरह से आपने मेल और फीमेल टीचर्स की परसेंटेज कैलकुलेट करनी. मेथड टू जो है वो ये भी है कि आपके पास टोटल जो है वो 100% होती है, तो आप अगर उसमें से फर्स्ट की परसेंटेज को माइनस करते हैं तो इजीली आपके पास सेकंड की परसेंटेज आ जाएगी. ओके, लेट मी रीड द बोर्ड देन. Second example is, there are 20 boys and 18 girls in a class. There are how many boys? 20 boys and girls are 18 in a class. Find the percentage of boys and girls in the class. Percentage of boys in the class. ये हमने फाइंड आउट करनी है एंड परसेंटेज ऑफ गर्ल्स इन द क्लास, ये दोनों चीजें हमने फाइंड आउट कर ली. टोटल बॉयज आर 20 एंड गर्ल्स आर 18, सो हाउ मेनी टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन द क्लास?
टोटल फाइंड आउट होगा, तभी तो हम बॉयज और गर्ल्स की इंडिविजुअल जो परसेंटेज कैलकुलेट कर सकेंगे। सो बॉयज आर 20 एंड गर्ल्स आर 18, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आर 20 प्लस 18 व्हिच इज इक्वल टू 38, सो टोटल स्टूडेंट्स आर 38। ओके, नाउ टू फाइंड आउट द परसेंटेज ऑफ बॉयज, yes, what will we do? How many boys are there? 20. And how many girls are, total number of students are there? 38. So 20 over 38 multiply 100%. Now multiply and simplify and calculate the percentage. 20 multiplied by 100 is 2000% over 38. Even numbers are cutting kar le. 1000 over 19. Ab aap isko divide karke check kar le. What is 1000 over 19? Okay? Jo answer aayega, that is the percentage of boys in the class. Okay? So divide, take out your copy pencils and divide 100 with 19. Hurry up. जी, 19 को आपने 100 से divide करना है. कैसे करेंगे डिवाइड? 1000 19 फाइव टाइम्स 95, 100 में से आपने 5 माइनस किया 95, तो यू गेट 5, 0 नीचे उतार लिया। अब 19 के टेबल में 50 या 50 से छोटी क्या चीज आती है? 19 वन टाइम्स 19, देन 38 एंड देन 50 प्लस आ जाता है, तो 19 टू टाइम्स 38, 10 माइनस 8 2, 4 माइनस 3 1, पॉइंट लगा के 0 लगा दो। अब आप देखें 19 5 टाइम्स तो होता है 95, 19 6 टाइम्स क्या होगा? 114, सो 52.6. This is a percentage of boys. 52.6%. Now, calculate the percentage of girls. You can use both methods to calculate the percentage of girls by using the formula. Total girls are 18 over 38 मल्टीप्लाई 100%, इससे आप फाइंड आउट कर सकते हैं, और यू कैन फाइंड आउट द नंबर ऑफ परसेंटेज ऑफ गर्ल्स बाय सब्ट्रैक्टिंग 52.6 फ्रॉम 100%। ठीक है, दोनों मेथड्स हैं, जिस मेथड से आप सॉल्व करना चाहें यू कैन सॉल्व। Is it clear, students? So, students, your assignment is to do exercise 8A, question number 6 in your neat copies. बहुत छोटा सा काम है, एक question है, इसके साथ आपने, अगर आपका पिछला कोई काम missing है, तो वो आपने जरूर करना है. Okay? Alishwa, Mirha, Iman, these are students, इनका काम बिल्कुल 100% complete था और बहुत अच्छा काम था, तो आप भी कोशिश करें कि अपना काम बिल्कुल कंप्लीट करें। ईच एंड एवरीथिंग आपकी कॉपी में नोट डाउन होनी चाहिए, और फिर उसको नोट डाउन ही नहीं करना, समझना भी है। इज इट ओके? सो थैंक यू स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज, टेक केयर, हैप्पी लर्निंग।